बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं अमेरिका से हसीना। ये अमेरिका का एक छोटा सा शहर है जहाँ मैं रहता हूँ और ये मेरे घर के पास ही कार वॉश है। और इस वक्त मैं जॉब पे निकला हूँ। सुबह के 9:15 हो गए हैं। इट्स मीन के पाकिस्तान के शाम के 6:15 हुए होंगे। तो ऊबर करने से पहले मैं यहाँ कार वॉश जाता हूँ। कार वॉश जाकर यहाँ कार वॉश करवाऊँगा और उसके बाद मैं अपनी जॉब स्टार्ट करूँगा। तो ये घर के पास ही है, तो मैंने सोचा कि आप दोस्तों के साथ भी ये शेयर करता हूँ। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे और अल्लाह ताला के फजल व करम से आप सब ठीक ही हों और फैमिली के साथ हों। संडे है और शायद यही वजह है कि रोड पर ट्रैफिक बहुत कम है, क्योंकि सुबह का वक्त है और सैटरडे नाइट इनकी जो होती है, ज़्यादातर इनकी यही कोशिश होती है कि सारी रात ये लोग उठे रहते हैं। और मैंने तो यहाँ तक भी इनको देखा है कि किसी की फैमिली नहीं है, इसके बावजूद उसने सारी रात मूवीज़ देखनी है, व्हाटएवर क्या करना है, लेकिन वो सोएगा नहीं, सिर्फ इसको एंटरटेन करेगा, एंजॉय करेगा कि आज सैटरडे नाइट है। और सैटरडे नाइट मीन के नहीं सोना। तो ये कार वॉश है, यहाँ बार कोड लगा होगा, उस बार कोड को वो ऑटोमेटिकली स्कैन करेगी। और क्योंकि मेरे पास ऑटो लगा हुआ है और इसमें ये होता है कि आप महीने का पैकेज ले लेते हैं, फिर रोज़ाना आपको आके तो आने के बाद वो कार्ड से पैसे या व्हाटएवर कैश इनको पे करें तो फिर वहाँ टाइम लग जाता है। तो इसलिए वो फिर वैसे भी महीने का पैकेज अगर आप ले लेते हैं तो वो सस्ता पड़ जाता है। ये लड़की यहाँ पे कार वॉश पे काम करती है। ये गाइड करेगी कि गाड़ी को कैसे रखा जाए, गाड़ी को सीधा करवाएगी और उसके बाद ये इस कार वॉश में जो ऑटो कार वॉश है ये उसमें दाखिल हो जाएगी। अभी यहाँ वॉइस की प्रॉब्लम आएगी क्योंकि इस मशीन की बहुत ज़्यादा आवाज़ है और कहते हैं कि इसमें वॉइस आपको किस हद तक ठीक आती है। तो मेरी आवाज़ के तो वैसे भी गिले शिकवे किए जाते हैं कि आवाज़ बहुत कम आती है, और ये तो फिर भी मशीन की गई है, ज़्यादा ही ऑटोमेटिकली कार वॉश हो।
बहुत सारा ख्याल रखिएगा। जज़ाकल्लाह।